नेचर लवर्स, आज हम आपको जो पौधा दिखा रहे हैं वो बहुत ही ख़ास है। इसका बॉटनिकल नेम कैसिया ऑक्सीडेंटलिस है, जो सिजेलपिनॉइडी और सिजेलपिनेसी फैमिली को बिलोंग करता है। इसको हिंदी में कसौंदी या कसौंडी और संस्कृत में कासमर्दा, और इसके कॉमन नेम जो इंग्लिश में है वो है एंट बुश, आर्सेनिक बुश, कॉफ़ी वीड, निग्रो कॉफ़ी, नाइजीरियन सेना, सेना कॉफ़ी, स्टिंकिंग वीड, स्टिंकिंग पी एट्सेट्रा। इसे काफ़ी नामों से जाना जाता है, जो ये आप इसमें भी पढ़ सकते हैं। इसकी पत्तियाँ, इसकी छाल, इसकी जड़, इसके बीज सभी काम में आते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट पौधा है ये, बहुत ही मुख्य पौधा है, जो आपको देखने में ऐसे ही लगता है लेकिन बड़ा इम्पोर्टेंट है। इट इज़ आल्सो यूज्ड इन जमैकन मेडिसिन्स फॉर क्योरिंग डायरिया, डायसेंट्री, कॉन्स्टिपेशन, फीवर, कैंसर, एक्जिमा एंड वेनरल डिसीजेज। इसकी मात्रा कितनी लेनी है वो हम आपको बता रहे हैं। अगर 6 से 11 साल का बच्चा है तो उसे आप 8 से 8.5 मिलीग्राम ओरली वंस डेली एट बेड टाइम, मतलब उसे खाने के लिए देंगे रोज़ाना सोते समय। 12 से 100 साल तक की उम्र अगर किसी की है तो उसको आप 8.5 ग्राम से 18-20 ग्राम तक खाने के लिए दे सकते हैं, लेकिन रोज़ाना 2 समय, एक बार सुबह सुबह और एक बार बेड टाइम जब वे सोने के लिए जा रहे हों उस वक्त। इससे सूखी खांसी, कुकर खांसी जिसे कहते हैं, सूखी खांसी, कुकर खांसी जो ठीक नहीं होती, कभी कभी सांस भी नहीं आता, लगातार आदमी खांसता रहता है, उस वक्त या उस खांसी में इसकी पत्तियों का जूस निकालें और उसमें शहद मिलाएं और चाटने के लिए दें। उससे 2-3 खुराक में आराम हो जाएगा और 3-4 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसको आप ड्रिंकिंग टी के रूप में भी ले सकते हैं। जो इसके सीड्स हैं उसे आप ले लीजिए, ड्राई करके उन्हें सुखा लीजिए, सूखे हुए लीजिए पेड़ से, और उसको आप पीस करके, भून करके पीस लें और उसे पानी के साथ लें तो आपको बड़ा आराम मिलेगा और ये एक टॉनिक का काम करेगा। इससे जो बड़ी आंत कभी कभी सिकुड़ जाती है वो भी ठीक हो जाएगी, और जो आते हैं उनकी एक्टिविटी सही हो जाएगी। इन सीडों को हम देखिए यहाँ ले रहे हैं, फलियाँ पक गई हैं अब तो हम उन्हें ले रहे हैं। उन सीड्स को लेकर के आप पीस लें, भून लें, पीस लें और उनको आप यूज करें। इसकी पत्तियाँ, नीम की पत्ती, सैंडलवुड और खसखस, इन सब को लेकर के उसे पानी में उबाल लें और उस वाटर में बच्चे को नहाने के लिए दें या बच्चे को नहलाएं तो उससे चिकन पॉक्स वगैरह ठीक हो जाती है। इसकी रूट्स जो हैं वो जो फीवर आता है, रुक रुक करके फीवर आता है, उसमें दें तो उससे वो ठीक हो जाता है। इसकी जड़ को आप सुखा करके पीस लें और 5 ग्राम, या अगर सीड्स ले रहे हैं तो 2 ग्राम रोज़ाना लें 1 सप्ताह तक, तो उससे बवासीर वगैरह वो ठीक हो जाती है। खूनी बवासीर में भी आराम होता, ठीक हो जाती है। इसके पत्तों का रस दूध में मिला करके, उसको दूध में मिलाएं, थोड़े से दूध में मिलाएं और उसे गुनगुना करके अगर 2 से 4 बूंद कान में डालेंगे तो कान का दर्द ठीक हो जाता है। कसौंदी और मूली के बीज बराबर मात्रा में लेकर के उसमें गंधक 2 गुनी मात्रा में मिला करके पीस लें और उसका लेप करें तो जो सफ़ेद दाग होते हैं वो ठीक हो जाते हैं।
मकड़ी, ततैया, बर आदि से अगर आदि ने अगर काटा है तो उस जगह इसकी पत्तियों के रस को निकाल करके उस पर लगा दें तो दर्द ठीक हो जाता है। बिच्छू वगैरह ने काटा है तो वो भी ठीक हो जाता है। इसके बीजों को आप सुखा करके और पीस लें, भून करके पीस लें और उसे पानी के साथ लें तो इससे जो कमज़ोरी आ जाती है, बुखार आने के बाद आ जाती है, या जो औरतें होती हैं, माँ बहनें होती हैं जिनके बच्चा होता है तो उस वक्त वीकनेस आ जाती है, तो उस टाइम में भी इसके जो बीज हैं, भुने हुए बीज हैं, उन्हें पीस करके अगर आप रोज़ डेली उसे पाउडर को लें आधा चम्मच दोनों टाइम, तो उससे जो है शरीर को टॉनिक के रूप में एनर्जी मिलती है। तो ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। ये देखिए हमने आपको सीड दिखाएं, ये हम ताज़े सीड तोड़े हैं, हमने जो फलियां हैं वो तोड़ी हैं। अगर इसकी फलियां आप देखेंगे जब वो सूख जाएं तो उन्हें हिला करके देख लें, तो अगर वो बज रही हैं तो इसका मतलब सीड पके हुए हैं। ये हम आपको सीड दिखा रहे हैं किस तरह के सीड हैं। ये जंगल में ऐसे ही मिल जाता है, हमने आपको वीडियो में दिखाया। आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसमें आपने पूरी जानकारी ली है, कितना बड़ा पेड़ होता है, किस तरह के पत्ते होते हैं, कैसे फ्लावर होते हैं, वो सारी चीज़ों की जानकारी हमने दी है। तो इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों को बताएं, ये जानकारी आप औरों को भी दें और इसका फ़ायदा उठाएं। जो आपको वीडियो हमने दिखाई है अगर अच्छी लगी है तो आप इसे शेयर करें वीडियो को और सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू।